आपकी बाइक के लिए दो कमाल के गैजेट्स जो आपको जरूर परचेज करने चाहिए। नंबर 1, सैडल साइड बैग। जब भी हमारे पास ज्यादा सामान होता है तो उसे हमें बाइक के हैंडल पे लटका के ले जाना पड़ता है, जिस वजह से हमें काफी परेशानी होती है। ऐसी सिचुएशन में ये बैग आपके बहुत काम आने वाला है। आप इस बैग को अपने बाइक के दोनों तरफ स्ट्रैप कर सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा सामान कैरी कर सकते हैं। नंबर 2, मोटो मैक्स साइन। ये गैजेट्स उनके लिए है जिनकी गाड़ी पर स्क्रैचेस हैं या उनकी गाड़ी पुरानी हो चुकी है। इसकी प्राइस बहुत ही कम है लेकिन इसके फीचर बहुत ही कमाल के हैं। आप इसको जिस भी सरफेस पे लगाओगे वहाँ मौजूद छोटे मोटे स्क्रैचेस या गंदगी चुटकी बजाती दूर हो जाएगी और आपकी गाड़ी शाइन मारने लगेगी। और बस इतना ही नहीं, ये सरफेस को जंग लगने से भी बचाता है। और ये दोनों ही गैजेट्स आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से परचेज कर सकते हो।